क्या आपको पता है दोस्तों, दुनिया में कई ऐसे पक्षियों की प्रजातियां हैं जो पंख होने के बाद भी उड़ नहीं सकते। आज हम आपको ऐसी ही कुछ पक्षियों के बारे में बताएंगे। नंबर 1, पेंगुइन। एंटार्क्टिका में पाया जाने वाला ये प्यारा सा पक्षी कभी भी उड़ नहीं पाती, लेकिन पेंगुइन पानी के अंदर 7 मिनट तक अपने शिकार को ढूंढ सकती है और एक एडल्ट पेंगुइन शिकार पकड़ने के लिए 450 बार पानी के अंदर जा सकती है। नंबर 2, ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच दुनिया के सबसे बड़े पक्षियों में से एक है। पंख होने के बाद भी ये पक्षी उड़ नहीं सकती, लेकिन जमीन पर 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती है। ये ज्यादातर अफ्रीका और उसके आसपास के इलाकों में पाया जाता है। नंबर 3, कसूरी बर्ड। इस पक्षी को आसानी से इसकी सुनहरी गर्दन की वजह से कोई भी पहचान सकता है और इस पक्षी के पंख होने के बाद भी ये उड़ नहीं पाती। जानकारी अच्छे लगे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना।